Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अशरए जहन्नुम से निजात का पांचवां दिन ए प्लस और ए टीवी की मुनफरिद रमजान नशरियात जो कि दुनिया इस्लाम के 30 शहरों से पेश की जा रही है। इत्तेहाद रमजान में खुशामदीद। तंजानिया से तशरीफ लाए फजीलत शेख कारी रिजा अय्यूब। किरात सबा में से मुख्तलिफ किरात और लहजों में तिलावत कुरान से हमारे दिलों को मुजय्यन करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في ذات الأكمام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب کو اتحاد رمضان کی لائیو افطار ٹرانسمیشن میں خوش آمدید اور بے شمار دعائیں اور محبت رجا ایوب کے لیے جنہوں نے تلاوت کلام پاک سے ہمارے قلوب کو منور کیا اور معزز خواتین و حضرات آج 25 رمضان المبارک ابھی جب آج ٹرانسمیشن کا آغاز ہوا تو انہوں نے کہا کہ نار جہنم سے نجات سے پانچواں دن یعنی 25 روز رمضان المبارک کے گزر گئے قریبا کس نے کیا پایا اور کس نے کیا کھویا کون کہاں ہے کون کہاں نہیں ہے یہ فقط اللہ رب العزت کی ذات جانتی ہے لیکن آج آپ کو جو آپ کو سنائی نہیں دیتا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ شمس کاظمی ہمارے جو کیپٹن آف دا شپ ہیں وہ جب ٹائٹل سے پہلے ایک کاؤنٹ ڈاؤن ہوتا ہے تو چھوٹے سے بچے جو ہیں وہ بھی ساتھ کاؤنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ٹائٹل پلے ہوتا ہے پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں تو آج جب کاؤنٹ ڈاؤن ختم ہوا تو پاکستان زندہ باد کی آواز سنائی دی اور وہ پاکستان زندہ باد کی آواز تھی فائق النوحہ کی جن کی فلائٹ تھی اور وہ فلائٹ سے پہلے انہوں نے کہا میں نے مل کے جانا ہے وہ مل کے گئے اور جاتے ہوئے ہمیں وہ یہ پیغام دے کے گئے کہ پاکستان زندہ باد تو آئیے ہم سب ذرا انڈونیشیا کے لیے بھی کہیں انڈونیشیا سلامت رہیے بہت ساری دعائیں فائق النوحہ کے لیے وہ خیریت سے ان کا سفر طے ہو آج ان کے بیٹے محمد کی سالگرہ بھی ہے آج وہ 2 برس کا ہو گیا اس کو بھی بہت بہت مبارکباد فائق یہاں رہے بہت ساری محبتیں بکھیر کے گئے بہت ساری مسکراہٹیں دے کے گئے اینڈ وٹ آئی لرن فرام ہم اگر آپ مجھ سے ذاتی طور پہ پوچھیں تو وہ ہے ان کا اخلاق وہ ہے ان کا جذب ان کا تحمل دوسرے کے لیے جگہ پیدا کرنا دوسرے کے لیے کریٹ کرنا ہمیشہ ایک مسکراہٹ کا رکھنا ہم بڑا شرماتے ہیں سرما لگاتے ہوئے وہ ہم اور حساب سے سوچنے لگتے ہیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فائق جیسے ان کے ساتھ وہ سرما لگاتے ہیں بڑا اچھا لگتا ہے لیکن سب سے بڑی بات یہ کہ جو ایک مسکراہٹ ہے جو آپ کو ایک پیغام دیتی ہے وہ صدقہ جاریہ یعنی آپ بظاہر کہتے ہیں اور یہ بات ہو ہی جاتی ہے کہ جی مسکرانے سے کیا فرق پڑتا ہے آپ کو میں بتاؤں کیا فرق پڑتا ہے گھر کے اندر میں جب کوئی بڑا ایسا ہے جو روزانہ ایک مسکراتے ہوئے آتا ہے جب اس کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں ہوتی تو پھر کیا لگتا ہے کہ کوئی پریشانی ہے کوئی ٹینشن ہے اور جب مسکراہٹ ہوتی ہے تو وہ ایک شکر گزاری کا ایک پہلو ہے
सो दीन खैर खाही का नाम है और ये माह मुबारक नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि गम गुसारी का महीना है। और हज़रत उन्स हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है, सदका अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है और बुरी मौत को दफ़ा करता है यानी दूर करता है। सो आप अंदाज़ा लगाएं जब हम मुस्कुराहट को सदका जारिया कहते हैं तो ये भी अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है कि आप एक इत्मीनान के अंदर हैं। उसी की नस्बत अगर आप चीखते हैं और चिंघाड़ते हैं और बुलंद आवाज़ में बोलते हैं तो फिर पता नहीं आप कौन कौन से बैरियर्स क्रॉस करते चले जाते हैं जिसका आपको पता नहीं लगता। इसीलिए आप कभी अल्लाह वालों से मिलें, वो तहम्मुल से बात करते हैं, आराम से बात करते हैं, नरमी से बात करते हैं, आहिस्ता बात करते हैं, दिल की बात करते हैं तो दिल तक ही पहुंचती है। तो आज हमारा जो मौजू सुखन है वो यही होगा कि ये जो खैर खाही है यानी खैर का मतलब भला और खाही चाहना यानी भलाई चाहना जो है वो हम भलाई एक दूसरे की कैसे चाह सकते हैं, ये किस तरह मुमकिन है। तो मैं जब वापस आऊँगा तो जहाँ मेहमानों से मुलाकात होगी तो मैं आप लोगों से भी थोड़ा सा ये जानना चाहूँगा कि आप क्या समझते हैं कि भलाई चाहना क्या होता है। मुझे याद है जुमेरात को एक बाबा जी हमारे समनाबाद में आया करते थे और सदा लगाते थे, गालिबन उनका विसाल हो गया, वो कहते थे बाबे दी मदद करो बेटे, जो दे उसका भी भला जो ना दे उसका भी भला, बाबे दी मदद करो बेटे, सबका भला सबकी खैर। कौन से लोग होते हैं जो अनकंडीशनल होते हैं, जो किसी रिटर्न का इंतज़ार नहीं करते, दुआ और उनके जो अमल हैं वो भी किसी गर्ज के बिना पर नहीं होते बल्कि बेगर्जी के बिना पे होते हैं। और बेगर्ज लोगों से हम वाकिफ़ हैं मुज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात। इस कराची शहर की बात करूँ, पाकिस्तान की बात करूँ तो मौलाना अब्दुस्सत्तार ईदी, डॉक्टर अदीब रिजवी, इसी शहर की बात, बेशुमार ऑर्गेनाइजेशंस, शौकत खान मेमोरियल कैंसर हॉस्पिटल की टीम और आप लोग छोटी छोटी जगह जो किसी को एक खुश खजूर भी पेश करते हैं, वो किस लिए पेश करते हैं? पानी का एक घूंट देते हैं किस लिए? उसमें सिर्फ उसकी रजा शामिल होती है। यही खैर खाई है, इसी से माह मुबारक इबारत है। इंशाल्लाह इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, एक वक्फे के बाद आपसे मुलाकात होगी। दुआ की दरख्वास्त है, अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। एक वक्फे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। जुमा दिनों का सरदार और शेख अब्दुल कादिर जीलानी औलिया के सरदार, मुनफरिद तरीन पेशकश, देखना ना भूलें मुनफरिद नशरियात इत्तेहाद रमजान, 27 रमजान अल मुबारक सिर्फ एटीवी और ए प्लस पर। खुदा ए मालिक अर्ज़ो समा, किस मांगे अब मदद तेरे के वाली, दे दे हमें सहारा, ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। मुश्किल में हमने तेरी रहमत को है पुकारा, हाजत रवा भी तू है
मुश्किल कुशा भी तू है, हाजत रवा भी तू है, मुश्किल कुशा भी तू है। मालिक तेरे करम पे, मालिक तेरे करम पे ईमान है हमारा। ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा, ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। तू चाहे तो मिला दे बिछड़े हुए दिनों को, तू चाहे तो मिला दे बिछड़े हुए दिलों को। हो जाए हम पे मौला रहमत का एक इशारा, ए बेकसों के वाली माशाल्लाह माशाल्लाह जीते रहें। आमीन सुम्मा आमीन। ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। ये आप इनकी दुआएं समेटते हैं बच्चे कितनी सारी, और दुआएं तो वैसे ही इकट्ठी की जाती नहीं। आप ठीक नहीं नहीं ये मेरी भी नहीं इसमें कोई मसला। आप भी आंखें न मले, शाइस्ता लोदी नहीं है आज। अब ये जो इसमें एक सवाल है वो ये कि दिलचस्प बात आपको बताता हूँ, ये जो हम सब दिखते हैं आपको, तो जब हम आपको दिखते हैं हमारा दिल चाहता है कि हम आपको ठीक दिखें, जैसे कोई शिकन ना पड़ी हो कोई सब। जैसे अभी मैं बैठा हुआ था जब कुरान पाक की तिलावत हो रही थी तो बीवी बैठी कहने लगी आपके चेहरे पे बहुत नूर है। मैंने कहा सारा मेकअप आर्टिस्ट का कमाल है, वो पफिंग बड़ी अच्छी करता है तो वो आपको पता नहीं लगता। तो हम सब जो हैं वो कोशिश करते हैं कि एक बेहतरीन कोई फिक्र परेशानी या वो हो तो वो हम आपसे शेयर ना करें। और शेयर करने की इसमें क्या बात है, आपको थोड़ी परेशान करना है। एक बंदा परेशान हो दूसरे को बताए और परेशानी होती। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि हम सब की भी जिम्मेदारियां और घर और तबीयत की खराबी। अब जो शेफ शाये हैं ये अस्सलाम वालेकुम, ये आपको ये नहीं बताएंगी कि ये अब कितने दिन से एंटीबायोटिक ले रही हैं, एक अनरेस्ट रहा है, तबीयत अच्छी नहीं है। ये वैसे ही साबर है माशाल्लाह, तो वो सिलसिला एक रहता है। तो ये मतलब कहने की या बात नहीं होती। तो शाइस्ता के लिए भी आप दुआ खुसूसी फरमाएं। और शाइस्ता बड़ी बहादुर है, मेरा दिल चाहता है कि मैं जितनी शाइस्ता बहादुर है उसका मैं अगर 25% बहादुर हो जाऊं तो मैं बड़ा ज़बरदस्त आदमी हूं। लेकिन वो हैं, वो जज्ब उनमें बहुत है, उनमें वो मुस्कुराहट है, वो चीज़ें वाइब्स अच्छी आप में पॉजिटिव जाती हैं। हम परेशान हो तो परेशान भी नज़र आते हैं वो हो। लेकिन शाइस्ता वो शफीक भाई आए थे ना, देख नहीं सकते थे बज़ाहिर, तो शफीक भाई ने शाइस्ता के बारे में कहा कि ये शेयर नहीं करती, ये अंदर खुद ही किसी के साथ। तो बड़ी जबरदस्त बात है। तो शाइस्ता लोदी के लिए आपकी तालियां होनी चाहिए बहुत सारी। बड़ा मिस करेंगे आज हम उनको, लेकिन और दुआएं आपके लिए शाइस्ता बहुत सारी, एंड वी मिस यू अ लॉट। अब एक और मसला है वो ये कि ये तो आपको दिख गए नशीद में जो लोग हैं शायद नजर आ रही है, ऑडियंस बैठी हुई, कहते हैं वो शेर था रजब अली साहब अल्लाह सलामत रखे उनकी गजल, कहने लगे आंखें कहती हैं वो बातें, आंखें सहती हैं वो बातें जो हम सह नहीं पाते, जो मंजर दिल सह नहीं पाते आंखें सहती हैं। यानी आंखें कहती हैं वो बातें जो हम कह नहीं पाते, और जो मंजर दिल सह नहीं पाते आंखें सहती। अब हमारी जो कैमरामैन और हमारा जो क्रू है जो आपको दिखता ही नहीं है, अन
संग हीरोज की तरह ये भी बहुत सारी ड्यूटीज निभा रहे हैं, ये भी अलर्ट है, इनको भी अपनी जगह होना है हर उस वक्त, किसी भी फिक्र मुश्किल गुस्सा हर एक के सबर का दामन थामे हुए। लेकिन आपने कब होगा कि आपने अपने टेक्निकल क्रू के लिए जो कभी नजर नहीं आता उनके लिए तालियां और मोहब्बत हो जिनकी वजह से हम दिखते हैं, सो आपकी बहुत सारी तालियां। ये तो हो गई कहने की बातें, अब आइए एक ऐसे बंदे की तरफ चलते हैं जो सिर्फ कहते नहीं है वो उसको करते भी हैं, और जब वो करते हैं तो उनको उस तरह के मेकअप की भी जरूरत नहीं पड़ती जिसकी हमें जरूरत पड़ती है, बल्कि ये तो खुद बजाते, खुद बड़े अच्छे मेकअप आर्टिस्ट हैं बातनी तौर पे, ऐसा अच्छा ये पाउडर लगाते हैं कि हम अच्छे अच्छे दिखने लगे। इंतहाई काबिल एहतराम मौलाना इमरान बशीर साहब, सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तबीयत अच्छी माशाल्लाह? जी अल्लाह का करम, खैरियत दुआएं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, दीन खैर खाही का नाम है, तो वो इसको अरबी में नसीहा जो लफ्ज होता है तो उसमें को बहुत सारे लोग ये भी समझते हैं कि दीन नसीहत करने का नाम है, ऐसा होता है आपकी मुशाहदे में क्या आया? जी आपने बड़ा अच्छा सवाल किया माशाल्लाह नूर भाई। इस सवाल से पहले, इसका जवाब देने से पहले तो मैं ये अर्ज करूँगा कि जब हर एक की तारीफ कर रहे हैं, असल में कहते हैं कुल्लू इना इन यंज़िहु बिमाफी, हर बर्तन से वही शय टपकती है जो अंदर मौजूद होती है। तो आप खुद खैरखाई से और तारीफों से भरे हुए हैं, इसलिए आपको हर एक अंदर खैरें और खूबियां नजर आ रही हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। और मौलाना साहब जाने दें आप तो, वो का तारीफ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, ऐसी जमीन बनाई, ये आसमा बनाया। नहीं ये तो सलामत अरबी का मुहावरा मैंने पेश किया, मैं हदीस की रूह से ही पेश करना चाहूँगा। अलमर उ यकीस आला नफसी, मैं जैसे इंसान खुद होता है वैसे दूसरों को समझता है। तो अब हर एक की तारीफ, हर एक की खैरखाही, और ये हर मुसलमान के अंदर जज्बा अल्लाह के हाँ मतलूब है। नहीं मुझे भी कुछ लोगों ने कहा कि तुझे टीवी से बड़े अच्छे होते, जो तो कैमरा मुकदा उस वेले भी अच्छे ही रहे। नहीं मैं उसकी भी गवाही दे सकता हूँ, उस वक्त भी बड़े माशाल्लाह सलामत रखे। अब दीन और नसीहा का जो आप फरमा रहे हैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, असल में दीन खैरखाही का नाम है, खाली बातों की हद तक खैरखाही नहीं, बल्कि आका अलैहि सलातो वसलाम की नबूवत का जो तारुफ घर से मिलता है वो बातों से नहीं मिल रहा। ठीक है, अम्मी जान अम्मी खदीजा रजी अल्लाह तआला के पास अब आका अलैहि सलातो वसलाम तशरीफ लाते हैं, जब पहली वही उतरती है इक्रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, तो आके कहते हैं कि या खदीजा मैं बहुत ज़्यादा घबराया हुआ हूँ, जम्मिलूनी मुझे चादर दो, और मुझे घबराहट सी महसूस हो रही है। तो अम्मी जान ने पहला जो जुमला बोला, कमाल का जुमला बोला, काश कि अल्लाह हमें भी वैसा शोहर बनने की तौफीक दे और वैसा घर का फ़र्द बनने की तौफीक दे, उस नक्शे कदम पे कुछ ना कुछ चलने की अल्लाह इस माह मुबारक के सदक़े से तौफीक दे। आगे से फरमाती हैं ला युख़ज़ीक अल्लाहु अबदा, अल्लाह आप जैसी हस्ती को कभी परेशान नहीं करेगा, कभी आपको तंगी नहीं आएगी, कभी कोई मसला नहीं होगा। क्यों? ये 12 जिक्र भी ट्रांसमिशन में रहा आपकी तरफ से भी, और जी क्यों वो रीजंस जो बताए, जी मैंने कहा वो जो रीजंस बताए जी आपकी तरफ से उसका जिक्र रहा 12 जी जी, तो चार चीज़ें बयान फरमाई नूर भाई। इन्ना कल तसिलुर रहम, कि आप सिला रहमी करते हैं, व तहमिलुल कल, आप जिनका बोझ उठाने वाला कोई नहीं उनके बोझ उठाते हैं, चाहे वो गुरबा हों, जुआफा हों, मसाकीन हों, यतीम हों, व तक़रिज़ ज़ैफ़, और मेहमानों का आप खूब इकराम करते हैं, व तुईनु अला नवाइबिल हक़, आसमानी आफात जब आ जाती हैं, जलजला आ गया, खुदा ना हासा को कहत हो गया, कोई भी ऐसा मामला हो गया, तो वहाँ पहुँच कर आप पूरे मुआविन और मददगार बनते हैं, तो असल में खैरखाही इस चीज़ का नाम है, इस चीज़ का नाम है। अच्छा ये तो अब आपने बताया, मैं ज़रा बेटा माइक्रोफोन अगर हम दें, हम वैसे अगर जनरल जो हमारे लोग बैठे हैं उनसे मैं पूछूं कि वो भलाई का काम किसको समझते हैं, कि कौन सा काम भलाई का काम है या अच्छा काम है, तो पूछते हैं आप, आपके नज़दीक क्या अच्छा काम है बेटा? मदद करना दूसरों की, दूसरों में कौन कौन शामिल, वैसे ही पूछूं, बाहर के गए, गैर लोग हो गए, पड़ोसी हो गए, पड़ोसी हो गए, अम्मा बबी साथी, अभी वो हो गए। ठीक, आपको कौन सा अच्छा काम जो आप अच्छा समझती हैं, जो आप बहुत शौक से करती हैं, आपका दिल लगता है उसमें, आप खुशी से करती हैं? दूसरों को खुश रखना। दूसरों में तो फिर सारे हैं, इतना सारा को कर लेते हैं, मत कर लेते हैं, अगर दिल बड़ा हो तो सब जबरदस्त है, दिल बड़ा हो तो माशाल्लाह, ये आप हमें भी फूंक मारे, फिर तो कितनी अच्छी बात की आपने। जी जी भैया, अच्छा काम कौन सा आपको अच्छा काम करना अच्छा लगता है? गरीबों को खाना देना। अच्छा जी, दूसरों की मदद करना। दूसरों की मदद करना, दूसरों का हाथ पकड़ना। दूसरों का हाथ पकड़ना, अब आप जरा ये पकड़ेंगे, मैं आपको एक ऐसे भाई से मिलवाता हूँ, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम,
जिसका और मेरा हेयर स्टाइल बहुत मिलता है। ये देखिए आप सदके, अब जितना अच्छा सुरमा इसने लगाया है और जितनी आंखें इसकी खूबसूरत हैं वो मेरी भी हो सकती हैं अगर मैं भी ये सुरमा लगाऊं तो, है ना बाबू? अच्छा है ना, इसके लिए आप तालियां बजाएं ना, कितना प्यारा है माशाल्लाह। अल्लाह नजर बद से महफूज रखे। इनका नाम क्या है जी? असद रजा, हसन। अरे लो भैया, तुम तो मेरे हम नाम ही निकले। बस पता है मैं जब छोटा था तो मेरे बहुत घने बाल थे। आप छोटे हैं तो आपके बाल घने नहीं है, आगे जाके होंगे, क्योंकि अगर आपके भी इस वक्त घने होते तो फिर इस उम्र में मेरे जैसे हो जाएंगे। सदके जीते रहो, जीते रहो भैया। ये हसन रजा साहब के लिए कुछ इनाम लेकर आए, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, कोई भलाई का काम जो आपको बॉस आप कुछ कह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए कैसे? जी शुक्र, ठीक। थोड़ा सा पास कर लो जी। भलाई तो ये होती है कि दूसरों के काम आना। अच्छा, ये जो दूसरे हैं ये कौन है? ये तो बड़ा लंबा सिलसिला। मैं अपने लिए दुआ मांगू, ठीक है, अपने लिए मांगा जात, ठीक है, लेकिन रब कहता है जो दूसरों के लिए मांगता है तो उसमें मैं भी शामिल आ जाता हूँ। अच्छा, आप जब दूसरों, तो उसमें कुल, आप खुद भी कुल, कुल का क्या मतलब होता है? अच्छा, कुल का भला, कुल की खैर, कुल का भला, सब दा भला, सब की खैर। और दुनिया में आके हम लोग तो अपनी जात के लिए तो हर कोई जीता है, दूसरों के लिए जीना, दूसरों के लिए खैर ख्वाही करना, इसको कहते हैं। वाह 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 वाह, अपने लिए तो सभी जीते। बुलाइए जी, वो ब्रिज पार का गिफ्ट है। अपने लिए तो सभी जीते, दूसरों के लिए जीना असल बात। यार आप इतने अच्छे ख्याल आपके कहाँ से आए? अच्छा, वो तो कह रहे हैं, सॉरी बॉस आपका नाम? आजकल मोहम्मद रफी है। चलो मैं पहले नहीं पूछता, तो वो जो आजकल आपका करंट नाम चल रहा है वही ठीक है। मोहम्मद रफ़ी साहब ये कह रहे हैं, बल्कि मोहम्मद रफ़ी साहब का आपका जिक्र आया तो मेरा ख्याल है कि ये बात मैं मेंशन करूं। मोहम्मद रफ़ी साहब हमारी एक बहुत खूबसूरत बरे सगीर की आवाज़, और ये मैं आपको रिकॉर्ड की बात बता रहा हूँ कि पाकिस्तान के क़याम से पहले, ये गालिबा 30s-40s की बात, और एक उन्होंने भजन पढ़ा था उस वक्त, और कांग्रेस का एक इजलास था और उसमें गांधी जी भी थे और सारे, और उनसे कहा गया कि आप क्या कहेंगे कि हम आपके लिए क्या करें। वो इतना दिलसोज आवाज़ और इतने अच्छे अंदाज में पढ़ा गया, और आप सोचिए उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा मेरी गुजारिश ये है कि मुझे आज के बाद से हमेशा मोहम्मद रफ़ी पुकारा जाए। अल्लाह, इसीलिए आप कभी गौर कीजिएगा कि ऑल इंडिया रेडियो यह सब आप सुने तो मोहम्मद रफ़ी ही पुकारा जाता है, और ये नस्बत क्या से क्या कर देती है। और आप कितने भाग वाले हैं भाईजान, जिंदाबाद, क्या बात। सलाम, मैं बिल्कुल पता कर लूंगा, आप तशरीफ रखें। बिल्कुल बिल्कुल शाही, वो ये जो मोहम्मद रफ़ी साहब बात कर रहे थे, आप तो उस पर पूरी तरह ही उतरती हैं। मतलब वो कह रहे हैं कि अपने लिए जीना तो कोई जीना नहीं है, जीना तो वो है जो दूसरों के लिए हो। जी बिल्कुल, और मोहम्मद रफ़ी साहब की बात से मुझे याद आया कि जो मोहम्मद रफ़ी जिनका आप जिक्र कर रहे थे कि बरसगीर की बहुत बड़ी आवाज़, आप यकीन कीजिए इतने वो कोई खुश मिजाज इंसान थे, और कितने उनके कितने लोग हैं जिनकी वो हेल्प किया करते थे बगैर किसी को बताए। तो वाकई ये बात कि दूसरों के जीना, और एंड ही वाज अ हैप्पी मैन, और दुनिया के रखवाले सुन दर्द भरे मेरे नाले। बिल्कुल बिल्कुल, और उनकी एक खास बात जो थी वो ये थी कि वो जब काम से बहुत घबरा जाते थे, उनका जो गाँव था खंडाला कुछ उसका इस तरह का नाम था, वो भागते हुए वहाँ बस मतलब कोशिश करते थे कि वहाँ जाएँ और पुरसकून ज़िंदगी गुजारें, और जो मतलब दुनिया से हट के जो चीज़ें ना, जो सोच है, जो फिक्र है उसमें। सही, आपको एक और बात भी बताऊँ, मौलाना साहब तशरीफ़ फरमाएँ, मोहम्मद रफ़ी साहब इंग्लिस्तान में जब रहे तो वो जब फैमिली के साथ ट्रैवल करते थे तो वो खुद एक गाड़ी में जाते थे, उनकी फैमिली उनकी बच्चियाँ दूसरी गाड़ी में जाती थी, और किसी ने इस बात से पूछा, अब आप ज़रा गौर करें, ये भी वो उस पैकेज का हिस्सा है जब मैं आपसे कह रहा था जो ऑन एयर आपको देखते हैं। वो कहने लगे भाई मेरा तो इस शोबे से ताल्लुक़ है, मैं अगर अपनी फैमिली के साथ भी बैठा हूँगा तो कहेंगे पता नहीं देखो किन लड़कियों के साथ जा रहा है, फिर मैं इस तरह सफ़र करता हूँ, मेरी फैमिली इस तरह दूसरी गाड़ी में सफ़र करती है। तो ये सब सिलसिले साथ हैं, हर काम का एक पैकेज होता है ख़वातीन और रात। जब हम ईदी साहब का जिक्र कर रहे थे तो फिर वो जो कुर्बानी देनी पड़ती है, जो ऐसे लोग जिनकी नाश और जिस खाकी को उनके घर वाले हाथ लगाने को भी तैयार नहीं होते, उनका भी तो कोई गुसाल होना चाहिए ना। तो वो ईदी साहब के लिए इतनी सारी दुआएं और इतना नाम जो ज़िंदा रहता है वो उन्हीं का ज़िंदा रहता है जो दूसरों के लिए ज़िंदा रहते हैं। तो वो डॉक्टर फ़कीर मोहम्मद फ़कीर कहते हैं कि रख फ़कीरा दुनिया दे विच ऐसा बैंड खलोण, तू होवे ते लोकी हसन, ना होवे
करते रोन। मौलाना इमरान बशीर साहब हमारे साथ हैं और मजीद मेहमान भी साथ आएंगे, खैर खाही की बात करेंगे। आप दुआ कीजिएगा कोई ऐसी बात ना हो जो आपकी कोई दिल के दुखने का बायस हो, कोई सख्त बात हो, नरम नरम बात हो, हम एक दूसरे को माफ़ करते हुए, एक दूसरे को भूलते हुए, अपने इख्तलाफात को याद रखते हुए एक दूसरे के साथ चलें, इसी तरह ही साथ चला जा सकता है मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात। और ये जो दूसरे हैं ये सब पूरी कायनात में चरिंद व परिंद, सब शजर, सब आपके मेरे, अगर मैं कहूँ माँ जाए हैं तो ये बात गलत नहीं होगी। एक वक्फे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं।